हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एसएन फार्मा। मैं आज आपके लिए लेकर आया न्यू मेडिसिन जिसका नाम है अस्ताकाइन डीएक्स जूनियर। ये सिरप है, ये हम यूज़ करते हैं बच्चों के लिए। कोल्ड हो गया या फिर नाक बंद हो गया, ज़्यादा सर्दी हो गई या फिर सर्दी की वजह से आँख में आंसू आ रहे हो या फिर नाक या फिर कफिंग हो रहा हो, तब खांसी आ रही है, इस कंडीशन में हम इसका यूज़ करते हैं। और ये कुछ इस तरीके से 60 ml की बोतल है, मैंने कैंडी बनाए है इसको। और इसके अंदर जो कंटेन है कुछ ऐसे हैं। इसका ये स्टोरेज के बारे में बताया, कैसे लेना है, ये बच्चों के लिए है कि नहीं, ये सब बताया हुआ है। शेड्यूल जी। गाइस, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। और इसके थोड़े बहुत साइड इफ़ेक्ट होते हैं, जैसे चक्कर आना या उल्टी जैसे लगना या फिर डायरिया हो गया या फिर सर में दर्द हो गया, कुछ छोटे मोटे साइड इफ़ेक्ट होते हैं। गाइस, वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। फिर मिलते हैं नए वीडियो में नए मेडिसिन के साथ।